मुल्क के आई शहर बेंगलुर में मुख्तलिफ इलाकों शहरों देहातों के लोग आबाद हैं बेंगलुर में रहने वाले जिले के चन्नगिरी तालुके के लोगों ने अब अपनी ही एसोसिएशन कायम की है जी हाँ दोस्तों बेंगलुर में रहने वाले चन्नगिरी तालुके के लोगों ने अपनी एसोसिएशन कायम की है जिसका नाम है जिसका नाम है चन्नगिरी तालुके न बेंगलुरु निवासीगढ़ क्षमा अभिधि संघा जी हाँ दोस्तों ये बड़ी खुशी की बात है कि बेंगलुरु में रहने वाले चन्नागिरी तालुके के तमाम लोग चाहे हिंदू हो मुसलमान हो अपने इलाके की तरक्की अपने इलाके के लोगों की मदद और रहनुमाई के लिए एसोसिएशन कायम की है इस एसोसिएशन का अफ्त हाल ही में बेंगलुरु के टाउन हॉल में अमल में आया इस इलाके के एक बड़े स्वामी जी श्री श्री गुरु बसवा महा स्वामी की मौजूदगी में इस संघ का अफ्त हुआ गुरु बस स्वामी जी ने कहा कि चन्नगिरी तालुके के बहुत से कॉन्ट्रीब्यूशन है इस तालुके ने रियासत को एक बेहतरीन चीफ मिनिस्टर दिया है चन्नगिरी से ताल्लुक रखने वाले आंजानी जे एच पटेल इस रियासत के मशहूर सियासत दानों में शुमार किए जाते हैं जो कई खसूसियात के मालिक थे చీఫ్ మినిస్టర్ కే తోర్ కరక్కి కాజా ముఖ్యమంత్రి అలాకున్నగిరి పటేల్ అప్పట అప్పట సమాజవది ಅಪ್ಪಟ ಸೋಶಿಯಲಿಸ್ಟ್ ಪಾರ್ಟಿ ಜೊತೆಗೆ ಅಪ್ಪಟ ಕನ್ನಡ ಪ್ರೇಮಿ ಇವತ್ತೇನು ಸಂಸತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ರಾಜ್ಯದವರು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಭಾಷೆಗಳನ್ನ ಬಳಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಪ್ರಾದೇಶಿಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಭಾಷೆಯನ್ನ ಸಂಸತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಮಾತನಾಡುವಂತ ಸಂದರ್ಭ ಇವತ್ತು ಬಂದಿದೆ ಅಂತಂದ್ರೆ ಅದಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ಜೇಜ್ ಪಟೇಲ್ರು ಅನ್ನೋದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಹೆಮ್ಮೆಯ ವಿಚಾರ ಅದು राजकीय पटेल बहरहाल चन्नगिरी तालुके के बेंगलुरु निवासी तरह हरीश नायक नायब सदर इंजीनियर हबीबुल्लाह खान और दीगर कई अहदेदारान इस तंजीम में शामिल हैं। इंजीनियर हबीबुल्लाह खान ने कहा कि बेंगलुरु में रहने वाले चन्नगिरी तालुके के लोग हर मैदान में हर फील्ड में अपनी शनाख्त कायम किए हुए हैं कई अफराद आला पर अफराज हैं एजुकेशन मेडिकल कानूनी फील्ड में नुमाया खदम अंजाम दे रहे हैं ये तमाम लोग अपने इलाके अपनी सोसाइटी के लिए कुछ देना चाहते हैं लिहाजा सबने मिलकर ये एसोसिएशन कायम की है इसका अहम मकसद चन्नगिरी से बेंगलुरु आने वाले लोगों की मदद और रहनुमाई करना है ज़ुनूबी हिंद न्यूज रिपोर्ट yes. दौनगिरी डिस्ट्रिक्ट में चंदगिरी ताल्लुक है हमारा चंदगिरी ताल्लुक के जो बेंगलुरु रेसिडेंस हैं चंदगी तालुक से आकर जो लोग सेटल हुए हैं अलग अलग फील्ड में तो ये लोग बैठ के सोचे कि चंदगिरी ताल्लुक और ये स्टेट हमको बहुत कुछ दिया है हम कुछ हर हर जगह अपने अपने जगह कोई इंजीनियर है कोई डॉक्टर है कोई प्रोफेसर है कोई एडवोकेट है सब बन गए सेटल हो गए आप सोचा कि हम हमारे ताल्लुक को कुछ देना चाहिए हमारे गाँव को हमारे डिस्ट्रिक्ट को कुछ देना चाहिए तो उस इरादे से हमारे कुछ यहाँ के लोग मिलकर जो सेटल हुए हैं यहाँ पर सब मिल के चंदगिरी ताल्लुक के ना बेंगलुरु निवासीगड़ा संगा तो चंदगिरी ताल्लुक बेंगलुरु रेजिडेंट्स एसोसिएशन बल्कि हम एक बनाए हैं थ्री मंथ्स पहले ये ऑलरेडी रजिस्टर हुआ है चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन के नाम से तो ए सर्टिफिकेट भी है तो हमारा ये इसका जो इंटेंशन है वो ये है कि चंदगी ताल्लुक से जो लोग आते हैं यहाँ पर हॉस्पिटल के लिए आते हैं उनको हॉस्पिटल में एडमिशन नहीं मिलता बराबर लिंक नहीं होते उनको कोई गाइड नहीं करता तो हमारे लोग जो यहाँ हॉस्पिटल में भी काम कर रहे हैं मिसाल के तौर पर बोरिंग हॉस्पिटल में चंदगीर तालुक के पचास सौ दो लोग काम कर रहे हैं फिफ्टी टू स्टाफ मेंबर्स और वर्किंग इन बोरिंग हॉस्पिटल शिवाजी नगर तो हम क्या करते हैं वो उनको फ़ोन करके फ़ोन पर उनका एडमिशन करवाना है पैसा नहीं है फ्री इलाज कराना है वो सब हम एसोसिएशन की तरफ से हम कराएंगे उसी तरह पुलिस ऑफिसर सोलह पुलिस ऑफिसर हैं चन्नगीर के बेंगलोर में वर्किंग डिफरेंट पुलिस स्टेशन तो उनके ज़रिए हम किसी को कोई परेशानी है पुलिस स्टेशन में कुछ काम होना है तो उनको भी हम पुलिस स्टेशन के जरिए काम करें बीबीएमपी में ऑफिसर्स हैं हमारे चंदगीर तालुक के उसी तरह एडवोकेट्स हैं बिल्डर्स हैं इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रैक्टर बहुत सारे अलग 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 फील्ड के लोग हैं हमें चाह रहे हैं कि इसके बाद ये एसोसिएशन हर तीन महीने में और एक हमारा प्रपोजल है कि हमारे ताल्लुक चंदगीर में जाकर बीस पच्चीस कंपनीज को ले जाकर एक जॉब मेला नौकरी दिलाने के लिए जॉब मेला वहाँ कराने की एक बात है फिर छः महीने में, में एक बार चंदगिरी में आ, फ्री मेडिकल कैंप वहाँ जाकर हम खुद वहाँ करेंगे वहाँ के लोगों को एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट का काम करेंगे मेडिकल हेल्प देंगे और कुछ फाइनेंशियल हेल्प चाहिए तो हमारे एसोसिएशन की तरफ से हम सब देंगे तो हमारे ताल्लुक के पूरे लोग इसमें मैनेजिंग कमेटी की छब्बीस मेम्बर्स हैं रजिस्ट्रेशन है तो इसके बाद हर साल हम इस तरह का कोई चैरिटेबल एक्टिविटी करने के लिए ये ऑर्गेनाइजेशन बना हुआ है तो कैसे ये पूरा इंतजाम हुआ इतने सालों के बाद कैसे आप सब लोग मिल बैठे एक जगह जमा हुए ये हमारे हरीश नायक बल्कि हैं मैं मैं भी मेरा गांव के बल्छी बल्कि चंदगी तालुक में वो मेरे गांव के हैं वो हरीश नायक एडवोकेट है यहाँ पर हाई कोर्ट में तो वो एक बार मुझे पूछे साल में एक बार है, गेट टुगेदर करेंगे हमारे ताल्लुक वालों का तो फिर बाद में ये मशवरा है कि सिर्फ गेट टुगेदर करके साल में एक बार खा के जाने के बजाय कुछ प्रोडक्टिव काम कोई कंस्ट्रक्टिव काम क्यों नहीं करना चाहिए तो फिर ये मशवरा हुआ कि नहीं नहीं भाई एक मुस्तिल एक बाकायदा एक इदारा रजिस्ट्रेशन करके कुछ लोगों को हेल्प करेंगे हाँ खाना तो सब खाता है फिर वो सब लोग मान लिए अलग अलग चिनमया बोल के उसको बुलाए फिर वो एक प्र, प्रमोद बोल के एक आया फिर शशांक बोल के बहुत सारे हमारे बसराज बोल के हमारे बहुत सारे लोग जो हमारे ताल्लुक़ के हैं वो सब आए सब ने इस बात को पसंद किया और इसमें जो है बहुत अच्छा एक जैसा बोलते हैं ना ट्रू सेक्युलरिज्म जो हम बोलते हैं हिंदुस्तान में वैसे ही ये हर एक कौम के लोग इसके अंदर शामिल हैं और उस पूरे कौम के मिलकर एक जुट होकर एक जज्बे से जो काम करें ये बहुत बड़ी स्पेशलिटी है नंबर वन नंबर टू ऐसा इस आएस तरह का रजिस्टर करके प्रपोजल के साथ बात आइडियोलॉजी के साथ काम करने वाला इदारा कोई किसी तालक़ पर अब तक नहीं बना है कर्नाटक में ये पहली बार है कर्नाटक की तारीख में कि किस तरह काम करें ये हमारा एसोसिएशन कर्नाटक के लिए रजिस्टर किए हुए हैं कुछ 900 लोग ऑलरेडी हमारे उसमें मैनेजिंग कमेटी जो है हमारी प्रेसिडेंट वाइस उस तरह के छब्बीस लोग, है, है। लोग हैं मैनेजिंग कमेटी है नौ लोग ऑलरेडी फॉर्म फिलअप करके फीस बन के वो मेम्बर हुए हैं अभी कम से कम एक दो हम लोग मैंबर बना हाँ और दो हज़ार आने वाले हैं वो उस, उनको सब मेंबर बना के एक मिसाल हम कायम करना चाह रहे हैं सबके लिए एक एक सोशल वर्क जो बोलते ना खिदत खल खिदमत खल एक कम्युनिटी अपने कम्युनिटी के लिए करता है वो कोई ताजुब नहीं है अपनी जात के लिए कोई कर रहा है खिदत खल मगर ये इसकी स्प्रेशर ये है कि हिंदूस हैं ब्राह्मीस हैं लिंगायत हैं मुस्लिम्स हैं क्रिश्चन सब लोग मिल के सबके लिए काम करें ये इसकी खसूसियत है ऐसा कोई ताल्लुक वाले किसी ने भी नहीं बनाया कर्नाटका में हमारा चंदगी का रिकॉर्ड है ये स्पेशलिटी पहली तंजीम है जो जी पहली तंजीम है जो इस तरह का अलग अलग जात के लोग मिलकर एक टीम होकर जुट होकर जो इस तरह हंसते खेलते आप देखिए आज कितना अच्छा माहौल रहा तो एक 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 एक, एक ही माँ बाप के जिस तरह बच्चे होते हैं उस तरह जो एक टीम बनाकर जो कर रहे हैं चंदगी पहली बार है इससे पहले कभी नहीं हुआ है मेरा नाम हबीबुल्ला खान है मैं यहीं बेंगलुरु में हूँ कंस्ट्रक्शन में और मैं इस इदारे का वाइस प्रेसिडेंट हूँ దీర్ఘాయుష్య బూ జీవన స్వారస్యవోయ్ బోధనే బు సాధన హోత మాత ప్రీతి హోయ్ జాతి బ్రీతి హోయ స్వాతంత్ర బ సౌజన్య హోతూ ಬೆಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿರುವ ಚನ್ನಗಿರಿ ತಾಲೂಕಿನ ನಿವಾಸಿಗಳ ಕ್ಷೇಮಾಭಿವೃದ್ಧಿ ಸಂಘವನ್ನು ಇವತ್ತು ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಈ ವೇದಿಕೆಯ ಮೇಲೆ ಗೌರವಾನ್ವಿತರಾಗಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಅತಿಥಿಗಳು ಭಾಗವಹಿಸಿದ್ದಾರೆ ಮುಚ್ಚುಗಳಾಗಿರುವಂತಹ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ವೇದಿಕೆಯ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀರಿ ಸಾಕಷ್ಟು ಸಾಧಕರನ್ನ ಇಲ್ಲಿ ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಈ ಸಂಘದ ಉದ್ದೇಶವನ್ನ ಬಹಳ ಒಳ್ಳೆಯ ವಿಚಾರವನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡು ಈ ಸಂಘವನ್ನ ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ ಸಂಘ ಎರಡು ಉಂಟು ಒಂದು ಹಿಡಿ ಒಂದು ಬಿಡು ಅಂತೇಳಿ ಒಂದು ಮಾತಿದೆ ಯಾವ ಸಂಘವನ್ನ ಹಿಡಿಬೇಕು ಯಾವ ಸಂಘವನ್ನ ಬಿಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ಬಹಳ ಗಮನಿಸಬೇಕಾದಂತ ಅಂಶ ಬಹಳಷ್ಟು ಸಂಘಗಳು ಉದ್ಭವ ಆಗ್ತವೆ ಉಳ್ಕೊಳ್ತವೆ ಪ್ರಾರಂಭ ಆಗ್ತವೆ ಆದರೆ ಆ ಸಂಘದಿಂದ ಸಾಮರಸ್ಯ ಬರಬೇಕು ಆ ಸಂಘದಿಂದ ಸಾತ್ವಿಕತೆ ಬರಬೇಕು ಆ ಸಂಘದಿಂದ ಸಮನ್ವಯತೆ ಬರಬೇಕು ಸಂಘದಿಂದ ಸಂಘರ್ಷಗಳು ನಿರ್ಮಾಣ ಆಗ್ಬಾರ್ದು ಬಹಳಷ್ಟು ಸಂಘಗಳಲ್ಲಿ ನೀವಿದ್ದೀರಿ ಮುಂದೆ ಆಗಲೂ ಇದ್ದೀರಿ ಸಂಘಗಳು ಸಂಘರ್ಷಕ್ಕೆ ಎಡೆ ಮಾಡ್ಕೊಡ್ಬಾರ್ದು ಅವಕಾಶವನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಡ್ಬಾರ್ದು ಬಹುಶಃ ಚನ್ನಗಿರಿ ನಿವಾಸಿಗಳು ಅಂತೇಳಿ ಇದು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಕಲ್ಪನೆಯನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡು ಈ ಸಂಘದ ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಆಲೋಚನೆಯನ್ನ ಮಾಡಿ ಚೆನ್ನಗಿರೆಯ ಗಮ್ಮತ್ತನ್ನ ಚೆನ್ನಗಿಲೆಯ ಸಾಮರ್ಥ್ಯವನ್ನ ಜೊತೆಗೆ ಸಂತೇಬೆನ್ನೂರಿನ ಐತಿಹಾಸಿಕವಾಗಿರುವಂತಹ ಪುಷ್ಕರಣಿಗೂ ಕೂಡ ಅಷ್ಟೇ ಇತಿಹಾಸವನ್ನು ಹೊಂದಿರುವಂತ ಒಂದು ಹೆಸರು ಹಾಗೆಯೇ ಏಷ್ಯಾ ಖಂಡದಲ್ಲಿಯೇ ಕೆರೆಗಳಲ್ಲಿ ಅತ್ಯಂತ ಎರಡನೆಯ ದೊಡ್ಡ ಕೆರೆ ಅಂತೇಳಿ ಹೆಸರನ್ನ ಪಡೆದಿರುವಂತ ಸೂಳೆಕೆರೆ ಚನ್ನಗಿರಿ ತಾಲೂಕಿಂದು ಅಂತ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಮಗೆಲ್ಲ ಹೆಮ್ಮೆ ಆಗ್ಬೇಕಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂತ ವಿಚಾರ ಇಂತಹ ಸುಳೇಕೆರೆಯ ವಿಚಾರವನ್ನು ಕುರಿತು ಈಗ ಮೊನ್ನೆ ತಾನೇ ಒಬ್ಬ ಹುಡುಗ ಒಬ್ಬ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ ಪಿ ಎಚ್ ಡಿ ಮಾಡಿದಾನೆ ಅದಕ್ಕೆ ಮೊನ್ನೆ ಹಂಪಿ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಅವರು ಡಾಕ್ಟರೇಟ್ ಪದವಿಯನ್ನು ಕೂಡ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಈ ಒಂದು ಹತ್ತದೈದು ದಿವಸ ಹಿಂದೆ ಅವನು ಕರೆದ್ರೆ ಪಾಡಿತ್ತು ಅಂತೇಳಿ ನಮ್ಗೆ ಈಗ ಅನಿಸ್ತಾ ಇದೆ ಬಹುತೇಕ ಗೊತ್ತಾಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಅನ್ಸುತ್ತೆ ಆ ನಂತರದಲ್ಲಿ ಸಾಧಕರನ್ನ ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಿದಂತ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಯಾರು ಒಬ್ರು ಮಹಿಳೆಯರು ಬರಲಿಲ್ಲ ಅಂತೇಳಿ ನಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ ಬಂದಂತ ವಿಚಾರ ಯಾರನ್ನಾರ ಒಬ್ಬರು ಮಹಿಳೆಯರನ್ನ ಗಮನಿಸಬೇಕಾಗಿತ್ತು ಹ್ಮ್ ಚನ್ನಗಿರಿ ವಿಶೇಷತೆ ಏನು ಅಂತಂದ್ರೆ ಚನ್ನಗಿರಿಯ ಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ಇರುವಂತ ಕೋಟೆ ಆ ಕೋಟೆ ಕೋಟೆಯನ್ನ ಚನ್ನಗಿರಿಯಲ್ಲಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಜನನೇ ಬಹಳ ಜನ ನೋಡಿಲ್ಲ ಹೊರಗಡೆ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಜನ ಕೋಟೆಯನ್ನ ನೋಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇರ್ತಾರೆ ತಾಲೂಕ್ನಲ್ಲಿ ಇರ್ತಕ್ಕಂತ ಜನ ಚನ್ನಗಿರಿಯ ಕೋಟೆಯನ್ನು ಇದುವರೆಗೂ ಬಹಳ ಜನ ನೋಡಿಲ್ಲ ಬಹುತೇಕ ಇಲ್ಲಿರೋರು ಇರಬಹುದು ಇಷ್ಟೊಂದು ಇತಿಹಾಸವನ್ನು ಹೊಂದಿರುವಂತಹ ತಾಲೂಕಿನ ಒಂದು ಕಡೆ ಚರಿತ್ರೆ ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ರಾಜಕೀಯ ಈಗಾಗಲೇ ಪ್ರಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಮಾತನಾಡಿದ ಹಾಗೆ ರಾಜ್ಯದ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಯನ್ನ ಕೊಟ್ಟಂತ ತಾಲೂಕು ಚನ್ನಗಿರಿ ಅನ್ನೋದನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲ ಹೆಮ್ಮೆ ಎಂದು ಹೇಳಬೇಕಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಂದರ್ಭ ಜೆಎ ಪಟೇಲ್ ಅಪ್ಪಟ ಗಾಂಧಿವಾದಿ ಅಲ್ಲ ಅಪ್ಪಟ ಸಮಾಜವಾದಿ ಅಪ್ಪಟ ಸೋಷಿಯಲಿಸ್ಟ್ ಪಾರ್ಟಿ ಜೊತೆಗೆ ಅಪ್ಪಟ ಕನ್ನಡ ಪ್ರೇಮಿ ಇವತ್ತೇನು ಸಂಸತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ರಾಜ್ಯದವರು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಭಾಷೆಗಳನ್ನ ಬಳಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಪ್ರಾದೇಶಿಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಭಾಷೆಯನ್ನ ಸಂಸತ್ತಿನಲ್ಲಿ ಮಾತನಾಡುವಂತ ಸಂದರ್ಭ ಇವತ್ತು ಬಂದಿದೆ ಅಂತಂದ್ರೆ ಅದಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ಜೇಜ್ ಪಟೇಲ್ರು ಅನ್ನೋದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಹೆಮ್ಮೆಯ ವಿಚಾರ ಅದು ಅಷ್ಟೊಂದು ರಾಜಕೀಯ ಶಕ್ತಿಯನ್ನ ಪಡೆದಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ವ್ಯಕ್ತಿ ಪಟೇಲ್ ಸಾಹಿತ್ಯಾತ್ಮಕವಾಗಿ ಚಿದಾನಂದ ಮೂರ್ತಿ ಅಂತ ಮಹಾ ಸಂಶೋಧಕರು ಆ ನಂತರದಲ್ಲಿ ವಧಿಗೆರೆ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಎಚ್ ಎಸ್ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಮೂರ್ತಿ ಅಂತ ಮಹಾನ್ ಸಾಹಿತಿಗಳು ಇವರೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಚನ್ನಗಿರಿ ತಾಲೂಕನ್ನ ಹಿಮ್ಮಡಿಗೊಳಿಸಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಕೀರ್ತಿ ಅವರಿಗೆ ಸಲ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಜೊತೆಗೆ ಸುಮತೇಂದ್ರ ನಾಡಿಗೆ ಅವರು ಇರಬಹುದು ಅಥವಾ ಬೇರೆ ಬೇರೆಯವರು ಇರ್ಬೋದು ಇನ್ನೂ ಇದ್ದಾರೆ ಹೀಗಾಗಿ ಚನ್ನಗಿರಿ ಅಡಿಕೆಗೆ ಎಷ್ಟು ಪ್ರಾಮುಖ್ಯತೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದೆಯೋ ಹಾಗೆ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ನಾಡು ಕೂಡ ಚನ್ನಗಿರಿ ಅನ್ನೋದನ್ನ ನಾವು ಗಮನದಲ್ಲಿಟ್ಕೊಳ್ಬೇಕು ಈ ಸಣ್ಣದ ಇತಿಹಾಸದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಐತಿಹಾಸಿಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ದಿನ